हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। साकिब टेक्नोलॉजी में आपको अगेन वेलकम कहते हैं। आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कबूतर हो गया, चिड़िया हो गई या फिर कुछ भी चीज़ हो गई जो आसमानों पर उड़ती है और आपकी हमेशा हमेशा यही ख्वाहिश होती है कि काश वो मेरे पास आ जाए। अब बात की जाती है शिकारियों के हवाले से। आज की वीडियो में शिकारियों के हवाले से बहुत ज़बरदस्त इंफॉर्मेशन है। जितने भी शिकारी हजरात हैं या फिर आप हजरात हैं जो शौकीन रखते हैं, शौक रखते हैं कि कोई भी परिंदा आप पकड़ लें आसानी से, तो इंशाल्लाह ताला आप इसे पकड़ सकते हैं बेफिक्र होकर। अब बात करते हैं कि ऐसी कौन सी चीज़ है जिससे आप परिंदा पकड़ सकते हैं। पहले के हवाले से अगर बात की जाए तो पहले आप ये करते थे कि कोई भी नीचे परिंदा बैठ गया है, ऊपर जाल बिछा दिया और उसको पकड़ लिया। लेकिन आसमान के हवाले से गुलेल का इस्तेमाल किया जाता था। इसके बाद किसी भी बंदूक का इस्तेमाल किया जाता है, शरों वाली हो या फिर ओरिजिनल हो। लेकिन आज के हवाले से अगर बात की जाए तो आज मैं आपको एक ऐसी टेक्निक बताने वाला हूं, एक ऐसी ट्रिक्स बताने वाला हूं जो यकीनन आप लोगों को बहुत ज़बरदस्त लगने वाली है। इंशाल्लाह ताला आप कोई भी परिंदा है, चाहे वो कबूतर है, चिड़िया है, बाज है, एनीवे कुछ भी परिंदा, कोई भी परिंदा है, तो आप उसे इजीली होकर जो है नीचे उतार सकते हैं। वो गिरता हुआ आएगा। याद रहे कि अगर वो ज़्यादा हाइट पर है, आप उससे इस चीज़ का इस्तेमाल करते हैं, शीशे का इस्तेमाल करते हैं, सुहागे का इस्तेमाल करते हैं। हद से ज़्यादा कबूतर के हवाले से मैं आपको मिसाल देता हूँ। जैसा कि कबूतर इंतहाई बुलंदी पर उड़ान भरते हैं, अगर उसके हवाले से बात की जाए, आप इंतहाई बुलंदी पर शीशे और सुहागे की मदद से कबूतर को गिराते हैं तो वो नीचे, जब जैसे ही नीचे ज़मीन पर गिरेगा तो उसकी डेथ हो जाएगी, क्योंकि वो हाइट पर ज़्यादा है। अगर आप कैच कर लेते हैं तो फिर वो एक अलग चीज़ है, आपकी किस्मत है। अब सबसे पहले बात करते हैं शीशे और सुहागे के बारे में। आपने कबूतर को किस तरह से या फिर किसी भी परिंदे को, किसी भी बर्ड को किस तरह से आपने नीचे गिराना है। सबसे पहले आपने शीशा लेना है। शीशा चाहे कोई भी शीशा है, शीशा जो जिसमें आप सुबह सुबह उठते हैं, टूथ ब्रश करते हैं या फिर अपने दांत साफ करते हैं, अपनी फेस को जो है धोते हैं, वो वाला शीशे के हवाले से बात हो रही है। तो उस शीशे को आपने लेना है। इसके बाद सुहागा। सुहागा बहुत सारे दोस्त समझ गए होंगे और बहुत सारे दोस्त समझे नहीं होंगे। सुहागा दोस्तों राख जिसे कहते हैं, वो वाला सुहागा लेना है। लकड़ी को जलाएं, लकड़ी जब हद से ज़्यादा जल जाएगी तो आखिर में क्या बचेगा? सुहागा, राख। तो उस राख को आपने लेना है। उस राख को जो है बारीक बारीक अपने हाथों से जो है करना है। वैसे होती ही बारीक है, लेकिन आपने उससे बारीक करना है। याद रहे कि कागज़ का, पेपर का सुहागा मत लीजिएगा, लकड़ी का आपने लेना है। बहुत सारे दोस्त हैं सुहागे का इस्तेमाल करते हैं, किसी पेपर का फोटोकॉपी, जो आमतौर पर फोटो स्टेट के लिए पेपर इस्तेमाल होता है, कागज़ इस्तेमाल होता है, उसका जो है आप इस्तेमाल कर लेते हैं। उसके इस्तेमाल के बाद आपको कोई भी बेनिफिट्स नहीं मिलने वाला। सुहागा लकड़ी का ले लें, वो सबसे बेहतर है। वो तकरीबन बहुत जल्दी काम करता है। अगर कोई आम किसी लो क्वालिटी की लकड़ी का अगर आप लेते हैं तो वो सुहागा काम तो करता है लेकिन 5 मिनट तक काम करता है। अगर आप ओरिजिनल सुहागा लेते हैं वो 1 मिनट में काम करेगा। अब तरीकाकार नोट फरमाएं दोस्तों। सबसे पहले आपको बताते चलें कि आपने कोई भी शीशा लेना है। ये आपका शीशा हो गया, ये आपके पास सुहागा हो गया। आपने यहाँ पर जस्ट लगाना है, पूरे शीशे पर आपने अप्लाई करवाना है। सुहागा आपने पूरे शीशे पर अप्लाई करवाना है और अच्छी तरह से शीशे को काला करना है। याद रहे कि इतना काला करना है कि आपका फेस जो है उसमें नज़र आना शुरू हो जाए। इतना काला मत कीजिएगा कि आपका फेस भी नज़र उसमें ना आए। जैसे ही फेस आपका नज़र आ रहा है, ब्लर ब्लर नज़र आएगा आपको, तो आपने फौरी तौर पर उस शीशे का रुख जो है सूरज की तरफ करना है। और शीशे का जो चमकारा, मैं आपको जस्ट कह देता हूँ, चमक कह देते हैं, जब आंखों में लगाई जाए तो आपको अचानक ऐसे आप करते हैं कि भाई नहीं करो, आप नहीं करो कि शीशे का चमक आपकी आंखों में लग रहा है, तो वही शीशे की चमक जो है आपने डायरेक्ट जितने भी आसमान पे परिंदे हैं उन पर एक दफ़ा लगाइए। आपको बार बार लगाने की ज़रूरत नहीं है। आप समझेंगे कि शायद हजारों बार लगाने पर जो है आपका कबूतर जो है नीचे आएगा। जैसे ही एक बार कबूतर की आंख में वो चमक पड़ेगी, कबूतर की आंखें जो है कुछ टाइम के लिए जो है समझ लीजिए कि अंधी हो जाएंगी। कुछ टाइम के लिए, याद रहे कि हमेशा हमेशा के लिए बात नहीं हो रही। तकरीबन 5 से 10 मिनट, आधे घंटे, 1 घंटे तक उससे नज़र आना बंद हो जाएगा और फौरी तौर पर नीचे गिरना शुरू हो जाएगा। अब सवाल ये है कि ज़रूरी नहीं कि आसमानों से ही आप गिराएं। आपकी तार में, आपके पास किसी भी बिजली के तार पे कौवा बैठा हुआ है या फिर किसी भी आपकी दीवार पर, किसी भी आपकी छत पर या फिर किसी पड़ोसी की छत पर कोई भी परिंदा बैठा हुआ है, तो आप उसे भी अंधा कर सकते हैं कुछ टाइम के लिए। याद रहे कि उसे अंधा करने से पहले ये सोचिएगा कि आप उसे पकड़ना भी चाहते हैं।
ऐसा ना हो कि वो अंधा तो हो जाए लेकिन बिल्ली का शिकार हो जाए। ये आप जो है आपको एहतियात करना होगा, क्योंकि बहुत सारे दोस्त हैं ऐसे ही करते हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको आज की ये इन्फॉर्मेशन भी बहुत सारे दोस्तों को पहले से मालूम था, अच्छी लगी होगी। अच्छी लगने पर चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अगली वीडियो के लिए मुझे इजाज़त दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़ दोस्तों।